आसंतु नजर पकाइबा आज दिन किसी गुरुत्वपूर्ण खबर उपरे। प्रथम रही हेडलाइंस। सकाळू आकाशरू निया वर्षा 8:30 सुधा तालचेरे ताती 37 डिग्री पार। एप्रिल 29 रु मे 7 पर्यंत हेबाकू थिबा लिखित परीक्षार सेंटर बदलिला। नुआ सेंटर हेबो फरेस्टर और फरेस्ट गार्ड परीक्षा। जवानक गुली चालन अनुप्रवेशकारी निहत। जम्मू काश्मीर सीमा पार हेउथिले। ढेंकानाल रे हठात अवतरण कला हेलिकप्टर। संदिग्ध हेलिकप्टर को नहीं जारी रही तदंत। सलमान घर आगरे गुली करिथिबा अभियुक्त जेल रे मृत। परिवार लोके आनिले हत्या अभियोग। बाट छत्रपुर निकटरे 2 बाइक मुहांमुही धक्का। 2 मृत 2 गुरुतर। आसंतु नजर पकाइबा संपूर्ण खबर उपरे। प्रचंड ग्रीष्म प्रवाह राज्यवासी अस्तव्यस्त। गत 15 दिन हेलाणी कलबल करुछि ताती। आगकू आहुरी 3 दिन आकाशरू बर्षिब निया हुला। उपरकू उठुछि तापमात्रार ग्राफ। गुळुगुळी जोगुं असह्य हेउछि स्थिति। सकाळ 8:30 सुधा तालचेरे पारद 37 डिग्री डेइलाणी। 34 डिग्री उपरे 7 सहर तापमात्रा रेकर्ड करा जायछि। भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र सूचना मुताबक 37.2 डिग्री सह तालचेर सबुठु उत्तप्त सहर पारद रही। भवानीपाटना 36.2 डिग्री, बलांगीर 35.4 डिग्री, मालकानगिरी 35 डिग्री, झारसुगुड़ा 34.8 डिग्री, बालेश्वर 34.6 डिग्री, राउरकेला 34.4 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड करा जायछि। परवर्ती खबर। ओडिशा अधस्तन कर्मचारी चयन आयोग OSSC द्वारा परिचालित लाइव स्टॉक इंस्पेक्टर, फरेस्टर और फरेस्ट गार्ड पद को नहीं आसी एक बड़ खबर। यही समस्त पद पर परीक्षा केन्द्र बदली। एप्रिल 29 तारिख रु मे 7 तारिख पर्यंत हेबाकू थिबा परीक्षा केन्द्र परिवर्तन करा जायछि। एथि सहित नुआ परीक्षा सेंटर नाम घोषणा करा जायछि। OSSC पक्षरु ए बाबद सूचना जारी करा जायछि। एही समस्त पद पर पूर्वरु इग्लोबेटेक इंडिया प्राइवेट लिमिटेड प्रथम महला, इन्फोसिटी पटिया भुवनेश्वर ओडिशा 751014 परीक्षा केन्द्र लिखित परीक्षा अनुष्ठित हेबार थिला। एबे उक्त परीक्षा कोसी कैंपस 6 द्वितीय महला कंप्यूटर लैब किट यूनिवर्सिटी भुवनेश्वर ओडिशा 751024 केन्द्र में अनुष्ठित हेबो। तेणु प्रार्थी माने आयोगक वेबसाइट को जाई रिवाइज एडमिशन लेटर डाउनलोड करने को कहुई। ए बाबद प्रार्थी को सेमानकर पंजीकृत ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को ईमेल SMS पठा जाइछि। जेउ प्रार्थी माने रिवाइज एडमिशन लेटर डाउनलोड करि परिबे नाही, सेमाने पुराना एडमिशन लेटर नहीं परीक्षा केन्द्र को जाई परिबे। परवर्ती खबर। जम्मू काश्मीर सीमारे जड़े अनुप्रवेशकारी निहत होइथिबा सूचना। बुधवार सांबा जिलार अंतरराष्ट्रीय सीमा ठारे BSF जवानक द्वारा जड़े पाकिस्तानी अनुप्रवेशकारी निहत होइथिबा जଣା पड़िछि। बुधवार संध्या 8:20 समय BSF जवान माने सांबा जिला ठारे जड़े संदिग्ध व्यक्ति सीमा पार करुथिबार देखिथिले। व्यक्ति जनक पाकिस्तानी अनुप्रवेशकारी बोली जानिबाकू पाइले। सैनिकक गुली चालन रे अनुप्रवेशकारी जनक प्राण हराइथिले। अधिकारी सूचना मुताबक सीमावर्ती अंचल चौकी रिगल ठारे एही गुलीचालना करा जायथिला। घटनास्थल रे टीम पहुंची तदंत जारी रखिछंती। आखपाख अंचल को कड़ा सुरक्षा बल रे रखा जायछि। गत किछि मास हेबो जम्मू काश्मीर सीमावर्ती अंचल रे सुरक्षाकर्मी और आतंकवादी मध्य गुली विनिमय हेउथिबार देखा देउछि। तेबे एहा पूर्वरु 26 एप्रिल बारामूला जिलार सोपेर अंचल रे राति सारा चालुथिबा ऑपरेशन रे सुरक्षाकर्मी माने 2 आतंकवादी को निहत करथिले। परवर्ती खबर। पड़िया रे हठात अवतरण कला हेलिकप्टर। यह केउठु आसीछि और काहींकी आसीछि से नहीं प्रशासन पाखरे कौनसी सूचना नहीं। तेबे घटनास्थल रे पुलिस और निर्वाचन फ्लाइंग स्क्वाड पहुंची तदंत जारी रखिछंती। सूचनारू प्रकाश जे आज सकाळू एक धला रंगर हेलिकप्टर ढेंकानाल स्थित 𝗦ci𝗵𝗺 पलिश्री पड़िया रे अवतरण करिछि। एही हेलिकप्टर रे AC एयर सर्विस लेखा होइथिबार जଣା पड़िछि। ए संक्रांत रे हेलिकप्टर पायलट को पचारिबारु कौनसी प्रतिज्ञा देई नाहंती। आगकू निर्वाचन थिबारु VIP स्टार प्रचारकों गस्त को दृष्टि रखी एयर ट्रैफिक सुरक्षा सह रास्ताघाट जांच में आसी थाई पारे बोली अनुमान करा जाउछि। परवर्ती खबर। अभिनेता सलमान खान को घर बाहर गुली चलाइबा मामला रे जेल रे थिबा अभियुक्तंकर मृत्यु घटिछि। जेल मध्य तांकू जानी जानी हत्या करा जाइछि बोली मुंबई पुलिस विरुद्ध रे घर लोके अभियोग आनिछंती। वरिष्ठ अधिकारी गणमाध्यम को कहिछंती जे
କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚର ତଦନ୍ତ ବିଭାଗ ସିଆଇଡି ଏହି ଅଭିଯୁକ୍ତ ଅନୁଜ ଥାପନଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟଣାର ତଦନ୍ତ କରୁଛି। ପଞ୍ଜାବର ବାସିନ୍ଦା ଥାପନ ଏପ୍ରିଲ 14 ତାରିଖରେ ଅଭିନେତାଙ୍କ ବାନ୍ଦ୍ରାସ୍ଥିତ ଘର ବାହାରେ ଗୁଳି ଚଳାଇଥିବା ସୁଟରଙ୍କୁ ଅସ୍ତ୍ର ଯୋଗାଇ ଦେଇଥିବାର ଅଭିଯୋଗ ହୋଇଥିଲା। ତାଙ୍କୁ ଏକ ସପ୍ତାହ ପୂର୍ବରୁ ଗିରଫ କରାଯାଇ ମୁମ୍ବାଇ ପୁଲିସ ମୁଖ୍ୟାଳୟ ନିକଟରେ କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚରେ ରଖାଯାଇଥିଲା। ପୁଲିସର ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଥାପନ ଏବଂ ଅନ୍ୟ 5 ଜଣ ଜେଲରେ ଥିଲେ। ଗତକାଲି ସକାଳ ପ୍ରାୟ 11ଟା ବେଳେ ସେ ଶୌଚାଳୟକୁ ଯାଇଥିଲେ। ତାପରେ ସେ ଦୀର୍ଘ ସମୟ ଧରି ବାହାରକୁ ଆସିନଥିଲେ। ପୁଲିସ ବାଧ୍ୟ ହୋଇ କବାଟ ଭାଙ୍ଗି ଭିତରକୁ ଯାଇ ଦେଖିଲା ତ ସେ ଏକ ବେଡସିଟ୍ରେ ଟାଙ୍ଗି ହୋଇ ଜୀବନ ହାରି ସାରିଥିଲେ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର। ଛତ୍ରପୁର ଥାନା ଅନ୍ତର୍ଗତ ଡିଆରଡିଏ ଛକ ନିକଟ ବାଟ ଛତ୍ରପୁର ଠାରେ 2 ବାଇକ୍ ମଧ୍ୟରେ ମୁହାଁମୁହିଁ ଧକ୍କା। ଦୁର୍ଘଟଣା 2 ଜଣଙ୍କ ମୃତ୍ୟୁ ଘଟିଛି। 2 ଜଣ ଆହତ ଓ ଜଣେ ଗୁରୁତର ହୋଇଛନ୍ତି। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଉଦ୍ଧାର କରାଯାଇ ବ୍ରହ୍ମପୁର ମେଡ଼ିକାଲ ସ୍ଥାନାନ୍ତର କରାଯାଇଛି। ମୃତକମାନେ ହେଲେ କଣମଣାର କ୍ରିଷ୍ଣା ରେଡ୍ଡି 4 ବର୍ଷ, ବଡ଼ ଅର୍ଜିପଲ୍ଲୀର ଏସ୍ ପ୍ରଦୀପ 20 ବର୍ଷ। ଆହତମାନେ ହେଲେ ବଡ଼ ଅର୍ଜିପଲ୍ଲୀର ଇ ମୋହନ 17 ବର୍ଷ, ସିଏଚ୍ ତିରୁପତି 18 ବର୍ଷ। ଆହତ 2 ଜଣଙ୍କ ମଧ୍ୟରୁ ଇ ମୋହନଙ୍କ ଅବସ୍ଥା ଗୁରୁତର ଥିବାରୁ ଛତ୍ରପୁର ମେଡ଼ିକାଲରୁ ଗତକାଲି ବିଳମ୍ବିତ ରାତିରେ ବ୍ରହ୍ମପୁର ବଡ଼ ମେଡ଼ିକାଲକୁ ସ୍ଥାନାନ୍ତର କରାଯାଇଥିବା ଜଣାପଡ଼ିଛି। ଅନ୍ୟ ଆହତ ତିରୁପତିଙ୍କୁ ଛତ୍ରପୁର ମେଡ଼ିକାଲରେ ଚିକିତ୍ସା ପରେ ଘରକୁ ଯାଇଛନ୍ତି। କ୍ରିଷ୍ଣା ରେଡ୍ଡି ଘଟଣାସ୍ଥଳରେ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରିଥିବା ବେଳେ ଏସ୍ ପ୍ରଦୀପ ବ୍ରହ୍ମପୁର ମେଡ଼ିକାଲରେ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କରିଛନ୍ତି। ମୃତ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କ ଶବ ଗତକାଲି ରାତିରେ ବ୍ୟବଚ୍ଛେଦ ପରେ ପରିବାରଙ୍କୁ ହସ୍ତାନ୍ତର କରାଯାଇଛି।